तरह से एक कुर्ता सेट जो है मैंने ओनली 1200 के अंदर मैंने इन्हें बाय करा है। मुझे बिल्कुल भी विश्वास नहीं हो रहा इतने कम प्राइस में कैसे मिल सकता है। इसका पैटर्न और मटेरियल बहुत ही अच्छा है। मटेरियल का जो फैब्रिक है आपको सीफॉन और जॉर्जेट मिक्स फैब्रिक के साथ आएगा। नेक्स्ट ए पिंक वाला अनारकली सेट भी जो है मैंने ओनली 1200 के अंदर ही इसे बाय करा है। आपको बहुत ही खूबसूरत से फ्लोरल प्रिंट के साथ रिसीव हो जाता है। फैब्रिक इसका 100% कॉटन ब्लेंड के साथ आएगा। दोनों प्रोडक्ट के लिंक के लिए मुझे कमेंट बॉक्स में DM लिंक लिख देना, जिससे लिंक जो है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगी।